करने लगे हैं हार्ड साउंड्स। ठीक है, इसमें क्या होता है कि हमारे पास ना हार्ड साउंड्स में पता है S1 होती है, S2 होती है। ठीक है, हमने पहले से पढ़ा हुआ, फिर हमने ये भी पढ़ा हुआ है कि जो जब हमारे पास जो है ना वो ट्राइकस्पिड और बाइकस्पिड वेल्व्स क्लोज होते हैं तो हमारे पास आती है S1 आती है। ठीक है, और जो हमारे पास जो है पल्मोनिक या फिर एओर्टिक वेल्व क्लोज होते हैं जिसे हम सेमिल्यूनर वेल्व्स भी कहते हैं। ठीक है, तो हमारे पास S2 आती है। ठीक है, एक शॉर्ट सा इंट्रो है। S1 होती है, S2 होती है, और जो S3 है वो हम कहते हैं जब वॉल्यूम ओवरलोड होता है तब जो साउंड आती है वो S3 आती है। ठीक है, और जब प्रेशर ओवरलोड होता है तो हमारे पास साउंड आती है उसे हम कहते हैं S4। ठीक है, ये दोनों नॉर्मल साउंड्स हैं, और S3 और S4 जो होती है ये हमारे पास अब नॉर्मल साउंड्स होती हैं। ठीक है, अब हमारे पास जो S1 है ये आती है ड्यूरिंग द आइसोवॉल्यूमेट्रिक कॉन्ट्रैक्शन। ठीक है, तो हमारे पास जो है हार्ट की कुछ फेजेस होती हैं जिसमें हमारे पास आती हैं, सॉरी फॉर द फोकस। तो हमारे पास जो जिस तरह कार्डिक साइकिल है इसमें एट्रियल सिस्टोली होती है। सबसे पहले एट्रिया कॉन्ट्रैक्ट करता है और जो है फिर हमारे पास जो है वेंट्रिकल कॉन्ट्रैक्ट करता है। ठीक है, तो जो ऐसा वॉल्यूम की कॉन्ट्रैक्शन की वो वाली फेज़ जब उसका वॉल्यूम सेम रहता है, ठीक है, उस पॉइंट के ऊपर जो साउंड आती है उसे हम कहते हैं S1। ठीक है, और इसमें हमारे पास क्या होता है कि जो एट्रिया है वहाँ से ब्लड आता है थ्रू माइट्रल वेल्व वेंट्रिकल में। ठीक है, और यहाँ पे माइट्रल वेल्व क्लोज हो रहा होता है और हमारे पास जो है ना वो अभी इस पॉइंट के ऊपर जब माइट्रल वेल्व क्लोज होता है, ठीक है, और ट्राइकस्पिड वेल्व भी क्लोज होता है। ठीक है, और हमारे पास जो आती है जी साउंड से कहते हैं फर्स्ट हार्ट साउंड। ठीक है, और ड्यूरिंग आइसोवॉल्यूमेट्रिक कंट्रैक्शन यहाँ पर साउंड आती है वो है S1, और इसमें हमारे पास माइट्रल और ट्राइकस्पिड वेल्व क्लोज होते हैं। ठीक है, हमें पता है जो राइट वेंट्रिकल होता है वहाँ पे हमारे पास जो है वो एट्रिया और वेंट्रिकल के दरमियान जो वेल्व होता है वो ट्राइकस्पिड होता है, और लेफ्ट वाले एट्रिया और वेंट्रिकल के दरमियान में जो वेल्व होता है वो हमारे पास होता है माइट्रल, इसको बाइकस्पिड भी कहते हैं। ठीक है, जिस पॉइंट पर ये दोनों क्लोज हो रहे होंगे, ठीक है, यानी कि ब्लड एट्रिया से वेंट्रिकल में चला जाता है पूरा का पूरा। ठीक है, जब एट्रिया और दोनों वेल्व्स क्लोज होंगे उस पॉइंट के ऊपर साउंड आती है उसे हम कहते हैं S1। ठीक है, और हमारे पास जो है यहाँ पर जो S1 है वो MCQ आता है कि लंबी होती है देन S2 वाइल ऑफ लो फ्रीक्वेंसी एंड लो इंटेंसिटी। मतलब टाइम वाइज देखें तो S1 लंबी होती है। ठीक है, जबकि जो हमारे पास जो है S2 है वो उसकी फ्रीक्वेंसी और हमारे पास जो है वो इंटेंसिटी ज़्यादा होती है S2 की। ठीक है, अब हमारे पास जो होता है कि S2 जो है वो कब आती है, वो हमारे पास जो फेज़ होगी आइसोवॉल्यूमेट्रिक रिलैक्सेशन फेज़, जिसमें हमारे पास जो है ना वो आइसोवॉल्यूमेट्रिक रिलैक्सेशन में हमारे पास जो है वेंट्रिकल्स रिलैक्स करे होते हैं। ठीक है, उसमें हमारे पास एओर्टा और पल्मोनरी वेल्व्स क्लोज होते हैं। ठीक है, और उसमें हमारे पास आती है S2। ठीक है, मैं आपको फेज़ दिखा भी देती हूँ। ये वाली हमारे पास जो है ना फेज़ आइसोवॉल्यूमेट्रिक जो है वेंट्रिकल रिलैक्सेशन फेज़ है, इसमें हमारे पास वेंट्रिकल्स रीपोलराइज कर होते हैं। ठीक है, एओर्टिक वेल्व, क्योंकि यहाँ से जो है ना वो अब एओर्टिक वेल्व और पल्मोनिक वेल्व के थ्रू जो है सारा ब्लड चला गया होता है एओर्टा में और लंग्स में। तो इस टाइम पे जो है एओर्टा और पल्मोनरी वेल्व क्लोज हो रहे होते हैं। ठीक है, साउंड आएगी, और आइसोवॉल्यूम में क्योंकि सारे वेल्व्स क्लोज हैं तो उसमें इस पॉइंट पे कोई जो है ना वो ब्लड लीव नहीं कर रहा होता या फिल नहीं हो रहा होता वेंट्रिकल्स के अंदर। तो हमारे पास जो है ना वो क्लोज ऑफ द सेमिनल वेल्व कॉरस्पॉन्ड्स टू सेकंड हार्ट साउंड। ठीक है, और हमारे पास जो है ना इंस्पिरेशन पे हम वो कहता है कि जब इंस्पिरेशन हो रही होती है तो हमारे पास जो है ना वो पल्मोनिक वेल्व जो है वो थोड़ा लेट क्लोज होता है। ठीक है, जो लंग्स में ब्लड है वो थोड़ा लेट जाता है क्योंकि हमारे पास जो है ना वो इंट्राथोरेसिक प्रेशर चेंजेस आ रही होती हैं। ठीक है, तो हमारे पास जो है सेकंड हार्ट साउंड स्प्लिट हो जाती है। ठीक है, अच्छा, एक पॉइंट ये था कि हमारे पास जो है ना वो हमने देखा स्प्लिट हो जाती है। ठीक है, इसके अलावा जो S1 होती है वो भी माइट्रल उसने कहा क्लोज बिफोर द ट्राइकस्पिड वेल्व। ठीक है, तो द फर्स्ट हार्ट साउंड में भी स्प्लिट, फर्स्ट हार्ट साउंड भी स्प्लिट हो सकती है और सेकंड हार्ट साउंड भी स्प्लिट हो सकती है। ठीक है, अभी वही वाला जो है ना वो MCQ के इंस्पिरेशन डिलेज क्लोजर ऑफ द पल्मोनिक वेल्व एंड दस कॉजेज सप्लिटिंग इंस्पिरेशन डिलेज क्लोजर ऑफ द पल्मोनिक वेल्व एंड दस कॉजेज सप्लिटिंग ऑफ द सेकंड हार्ट साउंड। और फर्स्ट हार्ट साउंड भी सप्लिट हो सकती है क्योंकि माइट्रल वेल्व जो है वो पहले ही क्लोज होता है बिफोर द ट्राइकस्पिड वेल्व। ठीक है, तो एओर्टिक इन दोनों में से कौन सा वेल्व पहले क्लोज होगा, माइट्रल और जो है पल्मोनिक और वेल्व और एओर्टिक वेल्व में से कौन सा वेल्व ज़्यादा जल्दी क्लोज होता है, पल्मोनिक वेल्व लेट क्लोज होता है क्योंकि हमारे पास वहाँ पर इंस्पिरेशन की वजह से डिले आ जाती है। ठीक है, अब ये MCQs हम नेक्स्ट इसमें हम जो है ना कवर करेंगे सारे वाले। अच्छा,
फिर हमारे पास आती है कि S3 जो है हमने कहा इसको गैलप रिदम भी कहते हैं। S3 गैलप जो है वो जब आता है तो हमारे पास वॉल्यूम ओवरलोड होता है, वेंट्रिकुलर गैलप भी कहते हैं ड्यू टू रैपिड वेंट्रिकुलर फिलिंग फेज। ठीक है, रैपिड वेंट्रिकुलर फिलिंग फेज में हमारे पास हमारे पास थर्ड हार्ट साउंड आती है। ठीक है, थर्ड हार्ट साउंड नॉर्मल इन चिल्ड्रन बट इन अडल्ट्स इज एसोसिएटेड विद द डिजीज। रैपिड फ्लो ऑफ ब्लड फ्रॉम एट्रिया इनटू द वेंट्रिकल्स कॉजेज द थर्ड हार्ट साउंड। ठीक है, जब रैपिड वेंट्रिकुलर फिलिंग हो रही होती है, वॉल्यूम ओवरलोड हो रहा होता है तो हमारे पास थर्ड हार्ट साउंड आती है। ठीक है, अब हमारे पास जो है ना वो S4 जो है इन लेट डायस्टली आती है। इसको हम एट्रियल भी कहते हैं, इसको हम वेंट्रिकल गैलप कह रहे थे, इसको हम एट्रियल गैलप कहते हैं। और हमारे पास जो है ना वो एसोसिएटेड होती है विद द हाइपरट्रॉफिक जो वेंट्रिकल्स होते हैं ना उसके साथ है। ठीक है, हमारे पास जो है वो HOCM एक डिजीज़ होती है। ठीक है, इसकी फुल फॉर्म है, आपने देख के कमेंट में बताना है। ठीक है, मैं भी देखूंगी बाद में। अब S3 जो है वो माइट्रल रिगर्ज और हार्ट फेलियर वाले पेशेंट्स में जिनमें वो वॉल्यूम ओवरलोड वैसे ही होता है, और माइट्रल रिगर्ज में भी हमारे पास जो है ना वो वेल्स काम नहीं कर रहे थे तो वॉल्यूम ओवरलोड वाला सीन होता है। ठीक है, नॉर्मल इन एडल्ट्स बट इन एडल्ट्स एसोसिएटेड विद द डिजीज़। ठीक है, अब हमने इससे कुछ MCQs करने हैं। तो जो MCQs हैं ये साथ साथ आपने खुद भी पढ़ना ताकि आपके खुद हम सिर्फ खुद मतलब एक स्टडी कर रहे हैं, समझ भी रहे हैं, पढ़ भी रहे हैं। ठीक है, तो आपने खुद भी रफ़ी की बुक से लास्ट में पढ़ना है। अब हमारे पास S1 है, S2 के MCQs हैं, S3 के MCQs हैं और S4 के MCQs हैं। ठीक है, अब हमारे पास ड्यूरिंग कार्डियक साइकिल द फर्स्ट हार्ट साउंड अकर्स ड्यूरिंग विच फेज उन्होंने कहा था आइसोवॉल्यूमेट्रिक कॉन्ट्रैक्शन फेज आती है। ठीक है, वेंट्रिकुलर कॉन्ट्रैक्शन, ये वाला MCQ आ रहा था। ठीक है, फिर है इट आल्सो कम्स डेवलपमेंट ऑफ द फर्स्ट हार्ट साउंड सिंक्रोनाइजेस मोस्ट विच ऑफ द फॉलोइंग फेज ऑफ द कार्डियक साइकिल आइसोवॉल्यूमेट्रिक कॉन्ट्रैक्शन। अब आइसोवॉल्यूमेट्रिक कॉन्ट्रैक्शन में हमारे पास आती है क्यूरेस कॉम्प्लेक्स बिगिंस ड्यूरिंग द क्यूरेस कॉम्प्लेक्स। ठीक है, तो हमारे पास जो है ना वो MCQ आता है क्यूरेस कॉम्प्लेक्स S1 और आइसोवॉल्यूमेट्रिक कॉन्ट्रैक्शन वाला। ठीक है, S1 इज रिलेटेड विच इज द क्यूरेस ऑनिसिटी क्यूरेस है, और टू बी मोर एक्यूरेट इट इज़ आफ्टर क्यूरेस। ठीक है, लेट क्यूरेस भी कह सकते हैं। फास्ट S1 रिलेटेड टू JVP देन C वेव। ठीक है, ये एट्रियल सिस्टली के लिए होती है, ये वेंट्रिकल के लिए होती है। ठीक है, सिस्टली वेंट्रिकुलर कॉन्ट्रैक्शन तो ड्यूरिंग C वेव JVP वाली आ जाती है। ठीक है, लाउड S1 हमें पता था S1 होती है अकर्स इन पीयर इंटरवल। अगर उसने कहा पीयर इंटरवल जो है हमारे पास लेस देन नॉर्मल हो, क्योंकि एट्रियल कॉन्ट्रैक्शन है वेंट्रिकुलर कॉन्ट्रैक्शन, अगर एट्रियल कॉन्ट्रैक्शन के फ़ौरन बाद वेंट्रिकुलर कॉन्ट्रैक्शन आ जाती है तो पीयर इंटरवल कम हो जाता है। ठीक है, तो हमारे पास जो है ना वो नॉर्मल S1 इज लाउड, S1 हमारे पास लाउड हो जाती है। ठीक है, क्योंकि वेल्व्स जो है वो क्लोज होते हैं, तब फिर हमारे पास द फर्स्ट हार्ट साउंड बिकम्स लाउडर व्हेन द पीयर इंटरवल इज द लोअर एट द लोअर ऑफ द लिमिट्स। ठीक है, अब ये S1 के सारे MCQs आ गए। अब S2 के MCQs आते हैं हमारे पास। दिस इज S2 आइसोवॉल्यूमेट्रिक रिलैक्सेशन के दरमियान होती है, और आयोटिक और पल्मोनिक वेल क्लोजर में होती है। इंस्पायरेशन डिलेज क्लोजर ऑफ द पल्मोनिक वेल एंड जस्ट कॉज स्प्लिटिंग ऑफ द सेकंड हार्ट साउंड। ठीक है, अब सेकंड हार्ट साउंड इज हर्ड एट द ऑनसेट ऑफ द विच फेज, हमें पता है वॉल्यूमेट्रिक रिलैक्सेशन में हार्ट साउंड डिफर्स बिटवीन S1 एंड S2। S1 हैज़ हाई ड्यूरेशन। ठीक है, रिगार्डिंग S1 इज लॉन्गर देन द S2, हमने पहले ही पढ़ लिया था यहाँ पे। ठीक है, और S1 इज लॉन्गर देन द S2। ठीक है, और S2 की हमारे पास फ्रिक्वेंसी ज़्यादा होती है और इंटेंसिटी ज़्यादा होती है। सेकंड हार्ट साउंड डिफर्स फ्रॉम द फर्स्ट हार्ट साउंड दैट इट हैज़ हायर फ्रीक्वेंसी। ऑन ऑस्कल्टेशन फर्स्ट हार्ट साउंड इज वेरिएबल इन द AFib। ठीक है, फर्स्ट हार्ट साउंड है S1 हमारे पास, उसने कहा है कि ये वेरिएबल होती है AFib में। ठीक है, ऑन ऑस्कल्टेशन फर्स्ट हार्ट साउंड इज वेरिएबल इन द AFib। ठीक है, ये वैसे उसका MCQ आ जाती है AFib, और साथ में हमारे पास जो है ना वो ये S1 वाली आती है, फर्स्ट हार्ट साउंड की बात है। ठीक है, स्प्लिटिंग ऑफ द सेकंड हार्ट साउंड हमने कहा दिस डू टू द डिलेड क्लोजर ऑफ द पल्मोनिक वाल्व। ठीक है, ड्यूरिंग इंस्पिरेशन नेगेटिव इंट्राथोरेसिक प्रेशर लीड्स टू इंक्रीज वेनस रिटर्न टू द हार्ट। राइट वेंट्रिकल को ज़्यादा वर्क करना पड़ता है, देयरफॉर पल्मोनिक वाल्व टेक्स अ बिट लॉन्गर देन द एओर्टिकल टू क्लोज, क्योंकि इंट्राथोरेसिक प्रेशर हमारे पास जो है वो नेगेटिव होता है तो वीनस रिटर्न ज़्यादा होती है, तो हमारे पास जो है वीनस रिटर्न ज़्यादा आ रही होगी राइट वेंट्रिकल में, तो उसको पम्प करने के लिए पल्मोनिक वाल्व जो है थोड़ा लेट क्लोज होता है। समटाइम्स द ऑप्शन आर कंप्लीटली चेंज्ड, और हमारे पास डिलेड क्लोजर ऑफ द पल्मोनिक वाल्व वाला आंसर नहीं होगा, तो हमारे पास स्प्लिटिंग ऑफ द सेकंड हार्ट साउंड इनटू टू कंपोनेंट्स इज इनहेंस्ड बाय अर्ली क्लोजर ऑफ द एओर्टिक वाल्व आ जाती है। ठीक है, ये एओर्टा जल्दी बंद हो जाता है या पल्मोनिक वाल्व लेट क्लोज होता है। ठीक है, S2 heart sound is produced by closure of the aortic and pulmonic valve, as that also comes as the second heart sound is produced by closure of the sublunar valves। ठीक है,
इंटरनल बिटवीन द फर्स्ट एंड सेकंड हार्ट साउंड इज इक्वल टू द ड्यूरेशन ऑफ द वेंट्रिकुलर सिस्टली। ठीक है, ऐसी बात है, दोनों सिस्टलीज के फर्स्ट एंड सेकंड हार्ट साउंड क्योंकि हमारे वेंट्रिकल सिस्टली की ड्यूरेशन के इक्वल होता है उन दोनों के दरमियान में इंटरवल। सेकंड हार्ट साउंड डिपेंड्स ऑन फॉल ऑफ प्रेशर ड्यूरिंग सेकंड हार्ट साउंड जो है वो डिपेंड करती है ऑन द फॉल ऑफ प्रेशर ड्यूरिंग डायस्टोली। ठीक है, ड्यूरिंग रिलैक्सेशन प्रेशर जितना कम होता है, ठीक है, उसके ऊपर फीलिंग डिपेंड करेगी और सारा कुछ जो है वो सेकंड हार्ट साउंड फिर फॉल ऑफ प्रेशर पर डिपेंड करती है। ठीक है, थर्ड हार्ट साउंड को हम कहते हैं ऑल्सो नोन एज द वेंट्रिकुलर गैलप। हमने पढ़ लिया था फाइंडिंग ऑफ द लेफ्ट वेंट्रिकुलर हाइपरट्रॉफी। लेफ्ट वेंट्रिकुलर हाइपरट्रॉफी में हमारे पास जो है ना वो लेफ्ट वेंट्रिकुलर हाइपरट्रॉफी या फिर हार्ट फेलियर में हमारे पास माइट्रल रिगर्ज में S3 साउंड आती है। ठीक है, तो S3 गैलप या वेंट्रिकुलर गैलप कहते हैं। ऑलवेज इन एब्डोमिनल इन एडल्ट्स जो है हाइपरवोलीमिया कराता है। रशिंग ऑफ ब्लड, थर्ड हार्ट साउंड इज ड्यू टू रशिंग ऑफ ब्लड रैपिडली इनटू द वेंट्रिकल्स। ठीक है, it also comes as third heart sound is produced due to rapid ventricular filling। all soft slow pitch third soft होती है, low pitch होती है। third heart sound is oscillated in normal young individuals। it is due to vibration set up by the rapid inflow of blood into the ventricles। rapid filling B से ventricle filling, B से वेंट्रिकुलर गैलप, B से वॉल्यूम ओवरलोड। ठीक है, रैपिड इनफ्लो होगा ब्लड का जैसे ही वेंट्रिकल में, तो हमारे पास जो है ना वो थर्ड हार्ट साउंड होती है विच इज़ सॉफ्ट एंड स्लो पिच्ड। ठीक है, ये थर्ड हार्ट साउंड आएगी ड्यूरिंग द रैपिड वेंट्रिकुलर फिलिंग फेज। S4 हमने पढ़ा था, इट इज़ ड्यू टू द प्रेशर ओवरलोड इन द लेट डायस्टल आती है। इसको एट्रियल किक भी कहते हैं, एट्रियल गैलप भी कहते हैं। HOCM के साथ एसोसिएटेड होती है। ड्यूरिंग एट्रियल S4 साउंड प्रोड्यूस्ड बाय द एट्रियल सिस्टली। ये चीज़ नहीं कि भूलने कभी भी। ठीक है, और ड्यूरिंग एट्रियल सिस्टली हमने पढ़ा था ना कि हमारे पास जो है ना वो सारा जो पैसिव फिलिंग होती है वो सारी ड्यूरिंग एट्रियल सिस्टली रहती है ब्लड के अंदर, वेंट्रिकल्स के अंदर। ठीक है, तो हमारे पास जो है ना वो जैसे अगर वेंट्रिकल आगे से हाइपरट्रॉफिड होंगे तो हमारे पास S4 साउंड आती है और इसे हम एट्रियल सिस्टली के दौरान कहते हैं। फोर्थ हार्ट साउंड इज प्रोड्यूस्ड बाय वाइब्रेशंस इन द वेंट्रिकल वॉल ड्यूरिंग एट्रियल सिस्टली। रिगार्डिंग हार्ट साइकिल द ऑडिबल हार्ट साउंड्स लाई इन द रेंज ऑफ 40 to 500 साइकिल्स पर सेकंड। 400 से 500 साइकिल्स पर सेकंड जो है वो हमारे पास ऑडिबल हार्ट साउंड्स लाइड इन द रेंज। ठीक है, अब हम नेक्स्ट पॉइंट ही करेंगे 41 इन नेक्स्ट वीडियो इंशाल्लाह।